दोस्तों नमस्कार, मैं विक्रम सिंह आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। फिर से आपके लिए हेल्थ से रिलेटेड एक नई जानकारी के साथ उपस्थित हुआ हूं। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें। दोस्तों आज की जानकारी है कफ संबंधी जानकारी। कफ, वात, पित्त, अगर इन चीज़ों में हमने कंट्रोल कर लिया तो हम स्वस्थ रह सकते हैं। आज कफ की समस्याएं क्यों हो रही हैं? आज हमारे एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, इंडस्ट्रियल एरिया बढ़ गया है और साथ ही रोडों के ऊपर गाड़ियां की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और किसानों द्वारा पुआल का जलाना और जंगलों में आग का लगना, जिसकी वजह से ये कफ जैसी समस्याएं दिन प्रतिदिन बढ़ रही हैं। आज जंगलों का बहुत ज़्यादा पेड़ों का कटना भी इसमें मेन है और साथ ही हमारा खान पान। आज मार्केट के अंदर जंक फूड, फास्ट फूड हर जगह पर आपको देखने को मिलेगा। कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक आप देख सकते हैं कितना हमारे सेहत के लिए हानिकारक है। दोस्तों मार्केट के अंदर आज गर्मी का टाइम है, आइसक्रीम, नाना प्रकार के कलर के आइसक्रीम आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों ये हमारे लिए एक स्लो पॉइजन का काम करता है। अब बीमारी तो हो गई, कफ संबंधी समस्याएं हो गई, पर इसको ठीक करने के लिए क्या किया जाए? सबसे पहले आप सवेरे उठते ही गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। गर्मी का टाइम है, फ्रिज का पानी न पिएं। हो सके तो मटके का पानी इस्तेमाल करें, जो कि आपकी सेहत के लिए लाभदायक है। हमारी इस धरती माँ ने हमें बहुत सारे जड़ी बूटियाँ दी हैं, पर उसकी जानकारी न होने की वजह से हम उनका फायदा नहीं उठा पाते हैं। पहले समय में हमारे देश के अंदर ऋषि मुनि, उनके पास अथाह ज्ञान का भंडार था, पर विदेशी ताकतों ने उन्हें नष्ट करने का पूरा प्रयास किया। फिर से हम इस आयुर्वेद को आगे बढ़ाने और साथ ही जिंदा रखने का प्रयास कर रहे हैं। आज मैं दोस्तों कुछ जड़ी बूटियां आपको बताऊंगा, जिसको आप इस्तेमाल करके कफ संबंधी समस्याओं से निजात पा सकते हैं। जैसे एलोवेरा। एलोवेरा हमारे पाचन तंत्र को ठीक करता है और एलर्जी जैसी समस्याओं से निजात दिलाता है। शहद, हनी, इसका इस्तेमाल तो हम सदियों से करते आए हैं, पर दोस्तों बहुत सारे लोगों को इसकी जानकारी नहीं है। यह हमारे लिए एक रामबाण का काम करता है। आपने देखा होगा पुराने समय में हमारे दादा दादी ये ठंडे के टाइम में शहद का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया करते थे। इससे कफ, खांसी, नज़ला, जुखाम और श्वसन संबंधी समस्याएं इनमें फायदेमंद हैं। बसा, हमारी कुमाऊनी भाषा में इसको बासिंग के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये हमारे श्वसन संबंधी समस्या के लिए रामबाण पौधा है। इससे दमा जैसी बीमारियां एकदम से ठीक हो जाती हैं। इसके फूल, पत्ते और टहनियाँ हमारे लिए एक रामबाण प्रोडक्ट है। पीपली का फल। दोस्तों कफ, डायरिया, अपच, अस्थमा जैसी समस्याओं से हम निजात पा सकते हैं। तुलसी, हमारे घरों के अंदर दोस्तों हर आंगन के अंदर तुलसी लगाई जाती है। हम उसकी पूजा करते हैं और साथ ही जो हमारे आसपास नेगेटिव एनर्जी हैं उसको रोकने में कामयाब है। जब पौधे को लगाने से इतने फायदे हो सकते हैं, जब हम उसका इस्तेमाल करेंगे दोस्तों तो हम अपने सेहत को तंदुरुस्त कर सकते हैं। उससे कफ, खांसी, दमा, बीपी, कोलेस्ट्रॉल आदि इनको कंट्रोल करने में मदद करता है। अपामार्ग। अपामार्ग दोस्तों
ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभप्रद है। यहाँ तक कि ये पथरी जैसे स्टोन को गलाने में कामयाब है। कफ, सांस संबंधी प्रॉब्लम है, इनको तो ठीक करता ही है। मुलेठी दोस्तों, मुलेठी जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, कफ, जुखाम और फेफड़े और इन ऐसी समस्याओं से निजात दिलाता है। नगरमोथा दोस्तों, यदि आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो कफ संबंधी समस्याओं से निजात पा सकते हैं। सोमलता हार्ट, श्वसन और कोलेस्ट्रॉल जैसी समस्याओं से आप अपने को स्वस्थ रख सकते हैं। दालचीनी दोस्तों, दालचीनी हमारे किचन के अंदर हर टाइम रहता है। ये हमारे लिए एक रामबाण पौधा है दोस्तों। यदि आप इसको इस्तेमाल करते हैं, इससे कोलेस्ट्रॉल, बीपी, श्वसन संबंधी समस्याएं, इससे आप निजात पा सकते हैं। कंटकारी जो सांस और खांसी जैसी समस्याओं से हमें निजात दिला सकता है। पुदीना दोस्तों, पुदीना गर्मी का टाइम है, हम पुदीने का इस्तेमाल तो करते आए हैं। पुदीने से हम सिर दर्द हो गया, कफ और बीपी, कोलेस्ट्रॉल, इससे भी डाउन कर सकते हैं। हार्ट जैसी समस्याओं से निजात पा सकते हैं। और साथ ही लौंग मसालों में इस्तेमाल तो किया जाता है, साथ ही हमारे पाचन के लिए और दांतों के दर्द के ठीक करने के लिए और साथ ही कफ जैसी समस्याओं में हम इससे निजात पा सकते हैं। पर दोस्तों, ये 13 जड़ी बूटियाँ हमारे नज़दीक में रहती हैं, कभी हमें इनके बारे में जानकारी नहीं रहती, पर हमारे पास होने के बाद भी हम इसको किस प्रकार से इस्तेमाल करें, इसका हमें जानकारी नहीं है। इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमारे एक स्वदेशी आयुर्वेद कंपनी ने इसका कफ डॉग प्रवाही क्वाथ नाम से एक प्रोडक्ट तैयार कर रखा है, जिसके अंदर दोस्तों ये 13 जड़ी बूटियाँ डाली गई हैं, जो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए, कफ संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए कारगर है। दोस्तों, यह प्रोडक्ट एक रामबाण का काम करता है। हमारे जो ज्ञान है, हम उसको आयुर्वेद के माध्यम से आयुर्वेद को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास कर रहे हैं दोस्तों। फिर से हम पुराने समय की तरह स्वस्थ रह सकें और अपने शरीर को, अपने बच्चों को, अपने परिवार को स्वस्थ रख सकें। अगर यह जानकारी दोस्तों आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ सब्सक्राइब करें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। थैंक यू, धन्यवाद।